तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जैसे कि हमने इस बाइक हमारे पास जो अभी होंडा की BS6 शाइन जो है वो हमारे पास बंद हो गया, ये बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो हम इसे चेक करते हैं कि स्टार्ट हो रही है, चलते चलते बंद हो जाती है और फिर चलती है और बंद हो जाती है, स्टार्टिंग को प्रॉब्लम आ रहा है। बहुत सारे इस बाइक में रीज़न है, तो इसे चेक करते काफ़ी जगह पे घूमते कि बिल्कुल भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो हम पहले इसका प्रॉब्लम चेक करते हैं। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे जनता यूट्यूब चैनल में। तो जैसे कि हम आपको बताने वाले ये बाइक जो है शाइन BS6 के होंडा की BS6 शाइन, जैसे कि हम इसका प्रूफ भी बता देते हैं। ये बिल्कुल होंडा की BS6 बाइक है। जैसे कि इसका वाला हम 2 से 3 चीज़ आपको प्रूफ बताते हैं। जैसे कि इसके अंदर आता है मोटर सिस्टम जो कि इधर लगा हुआ है, और इधर से हम आपको सेंसर बता देते हैं। तो ये रहा इसके अंदर थर्मा सेंसर, और ये रहा इसके अंदर O2 सेंसर जैसे कि आप देख सकते हो, और इधर लगा है इसका मोटर। तो ये जो BS6 बाइक है इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रहा है वो है स्टार्टिंग का। बाइक चलते चलते स्टार्ट होती है, मतलब स्टार्टिंग होती है और चलते चलते बंद गिर जाती है, मतलब एक्सीलेटर उसका बंद हो जाता है, स्टार्टिंग बंद हो जाता है। थ्रोटल खींचेंगे फिर भी आपकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी। और देखते हैं हम इसका किलोमीटर की बात करते हैं। तो इसका किलोमीटर जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो 23,316 किलोमीटर ये बाइक रन किया हुआ है। इतना इसका किलोमीटर घूम चुकी है, 23,316 किलोमीटर। और इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है और एक्चुअली में इसका प्रॉब्लम जो आ रहा है वो हम इसको चेक करके आप लोगों को एक्सप्लोर करेंगे। तो हम फटाफट से चेक करते हैं इसका। सबसे पहले हम की को ऑन करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो चाबी ऑन करने के बाद सारा सब कुछ जो है बंद गिर चुका है, और इसका चाबी स्विच का भी एक प्रॉब्लम लग रहा है हमें, जैसे कि देख सकते हो आप। और उसके बाद जो है हम इसका करंट चेक करेंगे। तो फटाफट से हम करंट चेक करते हैं। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे जनता यूट्यूब चैनल में। तो जैसे कि हम फिर से एक नए वीडियो के साथ इस चैनल पे आए हैं, तो फिर से हमने एक नया वीडियो बनाया है जो कि बहुत सारे बाइक को ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है। बाइक जो है चलते चलते बंद गिर जाती है या फिर स्टार्ट ही नहीं होती है, और बहुत सारे रीजन जो है उसका करंट जो है गायब हो जाता है, करंट आता नहीं है जल्दी से। करंट जो आता है ना फटाफट से, जैसे कि हम BS4 बाइक की बात करते हैं तो उसके अंदर सेट है और रेक्टिफायर जो है ये वाला पार्ट डाल के हम उसे स्टार्ट कर लेते थे। लेकिन इस वाली बाइक में वैसा कुछ नहीं है। इस वाली बाइक में जो आता है वो है SM प्लेट। तो इसे करंट कैसे चेक करते हैं उसके बारे में हम आप लोगों को डिटेल में इस वीडियो को बताएंगे। और रही बात हम इसका स्टार्टिंग प्रॉब्लम की, स्टार्ट क्यों नहीं होती है बाइक, तो इसका रीज़न है अभी ये वाली बाइक जो है मेरे पास बंद आई हुई है। तो हम इसे चेक करते हैं किस वजह से बाइक बंद गिरी है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम लेके। तो फटाफट से हम स्टार्टिंग प्रॉब्लम चेक करते हैं। तो उसके बाद जो है हम इसका किलोमीटर की अगर बात करें तो इसके अंदर किलोमीटर घुमाए 23,316 किलोमीटर बराबर। ठीक से हम इसका और 24 ऑन करते हैं। सबसे पहले हम इसका चाबी स्विच ऑन करते हैं। इसका बैटरी भी डिम हो चुका है, तो फटाफट से हम इसका करंट चेक करते हैं। तो इसके अंदर जो है हमने करंट सबसे पहले चेक किया, तो इसका करंट का इश्यू है। तो हमने करंट चेक कर लिया। अभी फटाफट से हम स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करते हैं। तो सारे जो मसले इसके वाले करंट है, तो अभी सबसे पहले हम इसे करंट की जो थ्योरी है उसको चेक कैसे करते हैं। तो बाहर जो गैरेज में जो होता है ऐसे पार्ट अवेलेबल नहीं होते, तो हम जो चेक करेंगे अभी इसका फ्यूज वगैरह चेक करेंगे। सबसे पहले फ्यूज उड़ता है इसका, अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो फ्यूज चेक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट बताते जाएंगे।
तो सबसे पहले हम इसका वाला फ्यूज चेक करते हैं। तो सबसे पहले आपको राइट का साइड पैनल खोलना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये वाला ब्लैक कलर का बॉक्स जो है वो इधर आपको देखने मिल जाएगा। तो फटाफट से हम इसे ओपन कर दें। उसके बाद आपको एक एक तरह से सारे फ्यूज जो है आपको चेक करना है। तो सबसे पहले फ्यूज चेक करेंगे तो आपको ये वाले पार्ट की ज़रूरत लगेगी जो कि इसके अंदर ही निकलता है। तो फटाफट से आपको एक लाइन से फ्यूज चेक करना है। ये वाला भी ओके है, तो हम इसे फिर से लगा देते हैं। फिर इस वाले पार्ट को चेक करना है, ये भी ओके है। ये वाला फ्यूज जो है वो उड़ चुका है और इसे तार मार के लगाया हुआ है। ये वाला भी ओके है। तो इसका जो रीज़न है, ये वाला फ्यूज उड़ा रही है बाइक, ये वाला जो कि मेन फ्यूज है। तो सारा रीजन जो है ये वाले मेन फ्यूज पे है, ये वाले पार्ट पे, जो कि इसको बार बार उड़ा रही है। इधर गैरेज में भी चेक किया था इसके ने, इस बाइक वाले कस्टमर ने। तो फटाफट से हम इस मेन फ्यूज को अभी क्यों उड़ा रही है, तो इसका रीज़न क्या होता है। मेन फ्यूज बाइक जो है बार बार उड़ा रही है, तो उसका रीज़न एक होता है वायर लूम, जो कि हम इसका वायर लूम चेक कर लिए बराबर। अभी हम इसका वायर लूम ओके लग रहा है, तो हम इसका डायरेक्टली एसएम प्लेट जो आता है उसे हम चेक करेंगे। तो फटाफट से हम एसएम प्लेट चेक करेंगे, तो इसे हम फिट कर देते हैं। ओके, तो हमने इसका करंट जो है प्रॉपर तरीके से चेक भी कर लिया। तो उसके बाद इसका करंट नहीं आ रहा है, और इसका एक रीज़न जो है हमको पता चला वो है मेन फ्यूज का, जो कि बार बार उड़ जा रहा है, खराब हो जा रहा है, उसका तार जो आता है वो टूट जा रहा है। तो उसको डायरेक्ट किया है, तो फिर भी इस बाइक में करंट नहीं आ रहा है। तो इसका रीज़न है मेन फ्यूज जो हो रहा है। हमने इसका वायर लूम जो है पूरे प्रॉपर तरीके से चेक कर लिया। चेक करने के बाद इसके अंदर करंट जो है वो आ नहीं रहा है। तो फिर हमने इसका फाइनली डिसीजन लिया, एसएम प्लेट नया डाल के चेक करेंगे। तो एसएम प्लेट जो है हमने लेके आए, वो भी हमारे पास अवेलेबल था। उसके बाद इसका एसएम प्लेट की जो प्राइस है वो आप लोग को बता देंगे। तो इसकी प्राइस है 5,712 रुपये, जैसे कि आप देख सकते हो। तो इसकी प्राइस है 5,712 रुपये। तो फटाफट से हम इसे इस तरह से एसएम प्लेट आता है। बहुत से लोगों को अगर एसएम प्लेट पता नहीं होगा तो इस वीडियो में आप देख सकते हो। एसएम प्लेट इसे कहते हैं, एसएम प्लेट। तो ये 5,712 रुपये का ये वाला पार्ट है। अगर आपका कोई भी पार्ट ख़राब होता है पुराने वाली बाइक में, तो उसका सीधा अलग से रेक्टिफायर, इग्निशन कॉइल, ये जो भी पार्ट थे तो ये सब अलग अलग थे। इसके अंदर सारे पार्ट इसी के अंदर कर दिया है, इसलिए ये वाला प्लेट इतना महंगा मिलता है। और जैसे कि आप देख सकते हो, किलोमीटर आपने देखा बहुत कम घूमी है गाड़ी, 23,316 किलोमीटर पे इसका ये वाला प्लेट जो है वो
ख़राब हो चुका है। तो हम फटाफट से हम ये वाला प्लेट जो है डाल के चेक करते हैं और करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है वो देखते हैं। तो फटाफट से हम इसे फिट करते हैं। एशियन प्लेट जो है ओके, तो हम इसका फटाफट से एशियन प्लेट जो है हम नया डालने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको एशियन प्लेट को डालने के लिए ये वाला जो पैनल है वो खोलना पड़ेगा और उसके बाद 2 10 नंबर के बोर्ड आते हैं, उसको खोल के आपका नया वाला एशियन प्लेट उधर एडजस्ट करना पड़ेगा। तो फटाफट से हम पैनल को खोलते हैं और उसके बाद एशियन प्लेट को नया डालते हैं। ये रहा आपका पुराना वाला एशियन प्लेट, जो कि इसको आपको ये ओपन करने का है। तो फटाफट से आपको 2 10 नंबर के बोल्ट है उसको ओपन करना पड़ेगा। तो फटाफट से हम इन बोल्टों को निकाल लेते हैं। ऊपर वाले बोल्टों को खोलने के लिए वो टैंकी का 12 नंबर का बोल्ट खोलना पड़ेगा और टैंकी को थोड़ा ऊपर की साइड करना पड़ेगा। इस वाले बोल्टों को भी खोल लेना है। उसके बाद आपको ये वाले बोल्टों को खोलना है। उसके बाद जो है आपको ये तीनों सॉकेट को ये निकालने का है। तो आपको ये वाले क्लिप को दबाना पड़ेगा। थोड़े से हार जाएंगे लेकिन आपको स्क्रू ड्राइवर नहीं लगाना है। स्क्रू ड्राइवर से आपका ये वाला पार्ट टूट सकता है, सॉकेट वाला पार्ट, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो ये रहा पुराना वाला और ये रहा नया वाला। तो फटाफट से हम इस पुराने वाले प्लेट को साइड में रखते हैं और ये नया वाला प्लेट जो है इसे हम फिट करते हैं। तो आपको दोनों पार्ट नंबर चेक करना है। जैसे कि इस जगह पे पार्ट नंबर लिखा होता है, तो दोनों सेम पार्ट नंबर है और सेम ही पार्ट नंबर की जो है प्लेट इसके अंदर लगेंगे, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो फटाफट से हम नया वाला फिट करते हैं। ओके, तो हमने नया वाला एशियन प्लेट जो है इसके अंदर लगा दिया। हम फटाफट से अब इसका करंट चेक करते हैं, करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फटाफट से हम सबसे पहले इसका इग्निशन ऑन करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो हमने बैटरी इसके अंदर जो है थोड़ा चार्ज करवा लिया। इसके हमने 2 से 3 घंटा बैटरी को चार्ज कराया। उसके बाद आप देख सकते हो उसके बाद जो है इसका जो है चाबी शूज भी जो है प्रॉब्लम दे रहा है थोड़ा। इसको थोड़ा ऐसा करना पड़ा है। जैसे कि आप देख सकते हो चेक इंजन लाइट भी इसका स्टार्ट हो गया। अभी हम इसे करंट चेक करते हैं। तो करंट फटाफट से हम इधर चेक करेंगे। ओके, तो
इसका करंट भी आने लगा प्रॉपर तरीके से। लेकिन इसके अंदर जो है एक प्रॉब्लम जो है हमें दिखाई दे रहा है, वो एक गाड़ी जो है ना गुचकी मार रही है, अटक रही है गाड़ी। तो चाबी स्विच का तो इसका प्रॉब्लम ही है, लेकिन हम इसका स्पार्क प्लग भी एक चेक करते हैं, इसके अंदर स्पार्क प्लग की कंडीशन कैसी है। तो फटाफट से हम इसका स्पार्क प्लग खोलते हैं और नया वाला पहले से चेक करेंगे, फिर से नया वाला डाल के देखेंगे। तो फटाफट से हम स्पार्क प्लग खोलते हैं। ओ भाई, तो जैसे कि इसका स्पार्क प्लग देख सकते हैं आप किस तरह से टूटा हुआ है। तो इस तरह से इसकी क्वालिटी है स्पार्क प्लग की। यहाँ से जो इसका पॉइंट आता है वो टूट चुका है। तो हम फटाफट से नया वाला स्पार्क प्लग लगाते हैं और चेक करते हैं। ओके, तो हमने नया स्पार्क प्लग ले लिया है। तो ये वाला स्पार्क प्लग स्पेशल होंडा का है, जैसे कि आप देख सकते हो होंडा का स्पार्क प्लग है। तो हम इसे फटाफट से डालते हैं। तो उसका वाला ये वाला जो पॉइंट है वो टूट चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो इसके अंदर कितना चेंज है। तो ये वाला पार्ट जो है उसका टूट चुका है। तो हम फटाफट से नया वाला प्लग इसके अंदर लगाते हैं और चेक करते हैं। अब जो है हम इसे स्टार्ट करके चेक करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो नया स्पार्क प्लग डालने के बाद गाड़ी एकदम प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हो रही है। तो फटाफट से हम इसे प्लग कैप जो है हम इसका वाला लगा देते हैं और फटाफट से हम इसका चेक करते हैं फिर से। ओके, तो फाइनली हमने इसका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर लिया। जैसे कि आप देखते हैं हम स्टार्ट करके आपको बताते हैं। जैसे कि तो फाइनली इसका फॉल्ट जो था वो था एशियन प्लेट का। जैसे कि ये वाला एशियन प्लेट जो हमने इसके अंदर नया डाल दिया, तो इसका रीज़न था और फ्यूज भी उड़ चुका था। तो इस वाले पार्ट से आपकी गाड़ी जो है बंद गिर जाती है अटक के चलने के बाद। और रिसेंटली इसका करंट डायरेक्टली इसका करंट जो है वो गायब हो जाता है और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो ये वाले पार्ट की वजह से हुआ है। तो अगर आप लोगों को अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आप सीधे से डायरेक्ट एशियन प्लेट को पहले वायर जो है प्रॉपर तरीके से चेक करना है। उसके बाद आपको एशियन प्लेट को नया डलवा देने का है। तो इसका ध्यान रखिए, डायरेक्टली एशियन प्लेट ना डालें, पहले आपको प्रॉपर तरीके से चेक करना है और उसके बाद आपको एशियन प्लेट नया डालना है। उसके बाद फिर हम सारा प्रॉब्लम इसका सॉल्व हो गया, गाड़ी आगे स्टार्ट हो रही है। तो इसके बाद आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाने का है। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर बटन को, सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करना है, बेल आइकन को दबा देना है और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना। सी यू गाइस इन नेक्स्ट वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से इसी तरह से प्रॉब्लम वाली वीडियो पे हम एक नया वीडियो बनाएंगे। बहुत सारे वीडियो हमारे पास अवेलेबल है। तो जैसे जैसे प्रॉब्लम आते जाएंगे हम वीडियो आपको बताते जाएंगे। आपको किस तरह से वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता के जाना।